Cobalt Fischeri split upline DNA male, रिंग नंबर NS 638 और उसके साथ ये ग्रीन यूविंग स्प्लिट ब्लू DNA फीमेल, रिंग नंबर NS 629। इस जोड़े के अंदर जो मेल है ना, मेल के पाँव का एक उंगली थोड़ा सा टेढ़ा है, यानी उसको दबा हुआ है, बाकी और कोई इशू नहीं है, बैठता भी सही है, कोई इसका ब्रीडिंग में भी कोई मसला नहीं बनेगा। जिस भाई को समझ आता है, वेरी गुड पे दोनों बर्ड। फा ब्लू स्प्लिट इनो DNA मेल, रिंग नंबर 106 और उसके साथ एक ब्लू फिशरी स्प्लिट इनो DNA फीमेल, रिंग नंबर 105। ब्लू फिशरी DNA मेल, रिंग नंबर NS 637 और उसके साथ एक ग्रीन यूविंग स्प्लिट ब्लू DNA फीमेल, रिंग नंबर NS 669।